सोमवार दिवसे जरूर शिव चालीसा गुजराती माम दोहा जय गणेश गिरिजा सोवन मगन मूल सुजान कहत अयोध्या जय सदा दीन संतन सदा भाल चंद्रमा सोहत नीके कानन कुंडल नागफनी के अंग गौर शिव गंग बहाये मूल तंग शार लगाए वस्त्र खाल सोहे छवि को देखी नाग मुनि मोहे मैना मातो की हवे बुलारी वम सोहत छवि न्यारी कर त्रिशूल सोहत छवि भारी करत सदा शत्रु शयकारी नंदी गणेश सोह तहन कैसे सागर मध्य कमल हई जैसे कार्तिक श्याम बाहुल या छवि को कहीं जात नकाओ देवन जब ही जाय पुकारा तब ही दू प्रभु आप निवारा किया उपद्रव तारक भारी देवन सब मिली तुम ही जुहारी तुरंत शरायन आप पठायो लव निमेश महन मारी गिरायो आप जलंधर असुर संहारा तुम्हार विदित संसारा त्रिपुरासुरयु मचाई तब ही कृपा कर बचाई किया पूर्व दानी महन तुम सेवक स्तुति करत सदाही देव माही महिमा तब गाई अकथ अनादि वेद नहीं पाई प्रति उद्धि मंथन ते ज्वाला जरत सुरासुरय विहाला किन दया तहम करी सहाय नीलकंठ तब नाम कहाई पूजन रामचंद्र जब किन्हा जीत के लंक विभीषण दिन सहस कमल में हो रहे किन परीक्षा तब ही पुरारी एक कमल प्रभु राखे उजोई, कमल नयन पूजन चहन सोई कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर भये प्रसन्न दिए इच्छित वय जय जय अनंत अविनाशी करत कृपा सबके घट दुष्ट सकल नीक मोही सतावे भ्रमत रहो मोहित चैन न आवे त्राही त्राही में नाथ पुकारो ये ही अवसर मोहि आन उबारो लयी त्रिशूल शत्रु को मारो संकट ते मोहि आन बारो माता पिता भ्राता सब संकट में पूछ नहीं कोई स्वामी एक हई आस तुम्हारी आये संकट भारी धन निर्धन को देख सदा ही जो कोई जानचे सो फल पाही अस्तुप के ही विधि करे तुम्हारी क्षमा ना अब चुक हमारी शंकर हो संकट के नाशन मंगल कारण विधि विनाशन वी योगी यति मुनि ध्यान लगावे शारद नारद शीश नवावे नमो नमो जय नम शिवाय सुर ब्रह्मादिक पार न पाए जो पाठ करे मन ता पर होते है शंभु सहाय रूमिया जो कोई हो अधिकारी पाठ करे सो पावन हारी पुत्र होन की इच्छा जोई निश्चय शिव प्रसाद ते हो पंडित त्रयोदशी को लावे ध्यान पूर्वक होम करावे त्रयोदशी व्रत करे हमेशा ताके तन नहीं रहे क्लेशा धूप दीप नई चढ़ावे शंकर सुनावे जन-जन के पाप नसावे अंतधाम शिवपुर में पावे कही अयोध्या तुम्हारी जानी सकल दुख हर हो हमारी दोहा निप नेम कर प्रार्थी पाठ करो चालीसा तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो जगदीशा मुकसी उठी हेमंत ऋतु संवत चौसठ जान स्तुति चालीसा शिव ही पूर्ण कीम कल्याण

છે અને તમારી સમક્ષ કરવામાં આવી અમારો ઉદ્દેશ્ય માત્ર માહિતી પૂરી પાડવાનો છે તેની સત્યતા અને સિદ્ધ હોવાની અધિકૃતતા આપી શકતા નથી કોઈ પણ રીતે તેનો ઉપયોગ કરતા પહેલા કૃપા કરીને સંબંધિત નિષ્ણાતની સલાહ અચૂક લેવી